टॉक्सिक कफ सिरप से बच्चों की मौत, अब सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल। कोर्ट मॉनिटर जांच की मांग की गई है। एडवोकेट विशाल तिवारी ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। मांग की है कि बच्चों की मौतों की स्वतंत्र कोर्ट मॉनिटरिंग जांच हो। पीआईएल में देश भर से कंटेमिनेटेड सिरप्स का तुरंत रिकॉल और ड्रग सेफ्टी सिस्टम का ओवरहॉल मांगा गया है। रिपोर्ट के मुताबिक मध्य प्रदेश में 14 बच्चों की मौत जहरीली कफ सिरप से जुड़ी बताई गई है। केस का टाइटल विशाल तिवारी वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया। ड्रग सेफ्टी, चाइल्ड सेफ्टी होनी चाहिए, क्या चाहिए? तेज जांच होनी चाहिए, कड़ी जवाबदेही हुई। आप क्या सोचते हैं? कमेंट करके बताइएगा जरूर। धन्यवाद।